अल्लाह की बनाई इन पक्षियों की आवाज से सुनकर आप या तो हंसेंगे या डर के मारे भाग जाएंगे। नंबर 1, पीहा। इसकी आवाज को स्लो मोशन में करने पर ऐसा लगेगा जैसे कोई एम्बुलेंस या पुलिस की गाड़ी हो। नंबर 2, व्हाइट बिलबर्ड। ये अगर किसी शेर में जाकर आवाज लगाए तो शेर के लोगों की रूह कांप जाए, क्योंकि इसकी आवाज बिल्कुल वार्निंग सायरन की तरह है। नंबर 3, कैसोवेरी, जिसकी आवाज बिल्कुल किसी रॉयल एनफील्ड जैसा है। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने